बहुचर्चित कोडीन कफ सिरप कांड में चार्जशीट दाखिल। एसटीएफ ने 40,000 पन्नों की चार्जशीट दाखिल की। 900 करोड़ रुपए के काले कारोबार का जिक्र। औरैया में एलपीजी सिलेंडर फटने से घर में लगी भीषण आग की लपटें देख सहमे लोग, कोई हताहत नहीं हुआ। दिल्ली के शाहबाद डेयरी इलाके में खौफनाक वारदात। बदमाशों ने युवक की पीठ में घोंपा चाकू। भागते समय युवक ने तोड़ा दम। हरियाणा के सोनीपत में हत्या के आरोपी 2 भाइयों को एनकाउंटर के दौरान लगी गोली। पुलिस ने गिरफ्तार कर इलाज के लिए अस्पताल में कराया भर्ती। अमृतसर में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की गोली मारकर हत्या। अज्ञात युवकों को मारी गई गोली। ड्यूटी पर जा रहे थे एसआई जोगा सिंह। जयपुर में बड़ा हादसा। सीएम के काफिले के लिए रुके वाहनों में घुसी तेज रफ्तार बस। हादसे में